Khyber Pakhtunkhwa is a land of breathtaking beauty, diverse cultures, and rich history. The ruins of many ancient civilizations point out to a history that spans thousands of years. At the heart of the province is the bustling city of Peshawar, which is said to be amongst the oldest living cities in South Asia. Some accounts suggest that the present walled city of Peshawar was built atop the ruins of a 7,000-year-old civilization, traces of which have been unearthed at the site of Gor Khatri. Gor Khatri is a rich archaeological complex that has acted as the citadel of the ancient city of Peshawar and has been home to several civilizations and empires that spanned the Indo-Greek, Hindu, Ghaznavid, Mughal, Sikh, and British eras. As a result of this multicultural history, the people of Peshawar have inherited a rich heritage of arts and crafts that still survives to this day. These traditional arts and crafts once thrived as trade flourished and visitors frequented the bazaars of the city. But recently, due to the unfortunate political and economic upheavals faced by Pakistan, trade in traditional handicrafts has diminished and the skilled craftsmen have disappeared. Because of the country's conditions, our business is bad. हुनरमंद इस वक्त बहुत पासमंदा हो गया है और हमारा केपीके में जो है तो बहुत ज्यादा हुनरमंद है और बहुत नायाब और बहुत दीदाजेब काम करने वाले लोग हैं लेकिन इस वक्त पासमंदा है जी. In order to conserve, preserve and promote the arts and crafts of Khyber Pakhtunkhwa, the Tourism and Archaeology Department of KPK initiated a project to establish an artisan village and tourist center at the historical site of Gor Khatri. The project included the restoration and conservation of Gor Khatri archaeological complex and the ancient inns that were once used by travelers and traders from around the world have been converted to workshops and display centers for local artisans. ये 2009-10 में एक आइडिया कंसीव हुआ था आर्टिजन विलेज के नाम से. उसका मेन मकसद ये था कि जो पेशावर की डाइंग आर्ट एंड क्राफ्ट है वो खत्म हो रही जो एंडेंजर्ड है उसको किसी तरीके से रिवाइव किया जाए और के जो मास्टर ट्रेनर्स है ये जॉब ये स्किल्स छोड़ रहे हैं उनको एंगेज करके उनसे फायदा लिया जाए प्लस बाकी वो लोगों को ट्रेन करे यंग जनरेशन को ताकि ये स्किल ट्रांसफर हो. The Artisan Village project provides craftsmen with a comfortable space that is free of charge, along with the raw material to carry on their work. Specially designed pavilions have been carefully restored, keeping in mind the historical significance of the place. In the comfort of this space, the artisans proudly demonstrate their intricate skills and beautiful products. सीना बसीना चलते हुए हमें ये फन मिला है
और इसके लिए आज हम बड़े खुश हैं कि चलो 16वीं नस्ल होने के बावजूद भी हम जो है इस काम को लेकर इसका जिम्मा जो है हमने उठाया हुआ है। टूरिज्म डिपार्टमेंट जो है खैबर पख्तूनख्वा का, उन्होंने एक प्रोग्राम शुरू किया है जिसमें वो हम जैसे दस्तकारों से मदद ले रहे हैं, और उसमें ये फ़ायदा है कि हर दस्तकार के पास तकरीबन 2 शागिर्द बैठे हुए हैं। अब वो 2 शागिर्द जो हैं वो हमारा फ़न सीख रहे हैं। ये जो मेरे शागिर्द बैठे हुए हैं इनको भी बाकायदा माहवार जो है 5,000 रुपये मंथली पर मंथ दे रहे हैं, तो ये उनके लिए एक एजाज़ भी है, इज्जत भी है, फ़ख्र भी है, और वो काम भी सीख रहे हैं। हमारे लिए ये बहुत अच्छा है क्योंकि जिसके हमारी तरह बाप नहीं है, भाई नहीं है, तो उनके लिए ये बहुत जरूरी है ताकि वो सीखें। और जो बुजुर्ग हमारे माँ बाप हैं, हम उनके साथ बेटों की तरह खड़े हैं और हम कुछ उनकी हेल्प करें। पेशावर का कल्चर जो है वो लड़कियों को बाहर जाने की इजाज़त नहीं देता, लेकिन जब इजाज़त मिलती है बहुत मुश्किल से यहाँ आने की, तो यहाँ आके इस चीज़ से फ़ायदा भी मिला क्योंकि यहाँ पे लड़कियों को बहुत अच्छा मौका दिया गया, क्योंकि वो यहाँ पे आके सीख रही हैं, कुछ हुनर सीख रही हैं। घर में बैठे बैठे हम लोग कुछ भी नहीं सीख सकते, जब तक हम बाहर नहीं निकलेंगे तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि हमारे मुल्क में कौन सा हुनर है और किस तरह हम हुनर को आगे लेके जा सकते हैं। कल्चर और हिस्ट्री की इम्पोर्टेंस जो है खैबर पख्तूनख्वा में और पाकिस्तान में इसकी बहुत इम्पोर्टेंस है, इसको हाईलाइट करने के लिए खासकर हमारे लोगों को अवेयर करने के बारे में, कल्चर के बारे में, हिस्ट्री के बारे में, ताकि लोगों में एक सेंस ऑफ प्राउडनेस पैदा हो कि हम क्या थे, हमारे आबाओ अजदाद क्या है, हमने क्या कंट्रीब्यूशन की। हमारी हिस्ट्री सिर्फ 200-300 साल पुरानी नहीं है बल्कि बहुत रिच हिस्ट्री रह चुकी है। टूरिज्म के साथ इन आर्ट्स एंड क्राफ्ट को हम एक जगह पे लाए ताकि एक ही फोकल सेंटर हो। ये सारे आर्ट्स आपको स्कैटर्ड तो हर जगह मिलेंगे, लेकिन एक ही जगह पे, एक ही फोकल पॉइंट, एक छत तले, जहाँ पे इसकी अपनी आर्कियोलॉजिकल बिल्डिंग की इम्पोर्टेंस है। और टूरिस्ट जब आते हैं तो वो इन आर्ट एंड क्राफ्ट को भी एक छत के नीचे देखते हैं। हम डोमेस्टिकली और इंटरनेशनली इसको इतना प्रमोट करें, हम वेबसाइट पे काम कर रहे हैं, ई शॉप पे काम कर रहे हैं कि हम अपनी तमाम प्रोडक्ट्स थ्रू ई मार्केटिंग हम इनको, इनकी सेलिंग कर सकें और इनकम आए, जो इनकम आए उसकी हम एक रिवॉल्विंग फंड बनाएं और वापस हम इसी में उसको यूटिलाइज करते जाएं। The tourist center at Gore Kutri includes a tourist information center, a heritage resource center, and a museum that displays artifacts from various eras which have been excavated from the site of Gore Kutri. मैं चाहूंगा कि खासकर खैबर पख्तूनख्वा के और पर्टिकुलरली पेशावर के लोग के वो जरूर गोर कुट्री विजिट करें, गोर कुट्री आर्कियोलॉजिकल कॉम्प्लेक्स देखें, इनके यहां पे वंडर्स देखें, उसके अलावा यहां पे आर्ट एंड क्राफ्ट के जो स्किल्स वहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेट हो रही है वो देखिए कि यहाँ पे पेशावर कितना रिच शहर है, यहाँ पे क्या रिच इसकी हिस्ट्री है और कितने स्किल्डफुल लोग हैं, वहाँ पे क्या प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, वो जरूर विजिट करें, एटलीस्ट देखें वहाँ पे अपने बच्चों के साथ, फैमिली के साथ आए। टूरिज्म की वजह से जो है तो हम आगे बढ़ रहे हैं और इंशाल्लाह जो है तो हम आगे बढ़ेंगे और यहाँ जो है तो लोग आएंगे और हमारे काम की और हमारी हौसला अफजाई होगी। किसी भी तरीके से हमारी जितनी भी क्राफ्ट्स हैं उनको, हैंडीक्राफ्ट्स को उनको रिवाइव किया जाए और ये हुनर जो है इसको दूसरे लोगों को मुंतकिल किया जाए ताकि साथ ही साथ चलता रहे। स्टार्ट हमने गुरबटी से लिए, अब इंशाल्लाह वॉल सिटी का प्रोजेक्ट शुरू हो जाएगा और पेशावर को पुराने तर्ज पे हम आबाद करेंगे ताकि हमारी ये सकाफत, हमारी ये पहचान सारी दुनिया में उसको बेहतर अंदाज में देखा जाए। तो मेरी ये एक रिक्वेस्ट भी है इंटरनेशनल डोनर से कि वो आके इस सूबे में अपना शेयर दे, इस प्रोजेक्ट के हवाले से, गोर कुट्री के हवाले से और वॉल सिटी के हवाले से। These craftsmen and craftswomen need your encouragement and support. Visit Gor Kutri and play your part in the revival of Peshawar as a center of culture and arts. Your support will go a long way in promoting the positive image of Pakistan.